morning, my dear students. I hope that you are at your home because there is a great epidemic like COVID-19 means Corona, and you are staying at your home. I hope that you were safe, and it is good to live at home in this epidemic because there is no medicine to control such type of epidemic. So you should have maintain social distancing and follow the rules. Government has instructed for the online education so that there would be no disturbance in education and students may educate at their home. And so today I will tell you about English poetry, The Fountain. The Fountain is composed by James Russell Lowell. James Russell Lowell was a famous poet in the world. His early poetry is full of nature and emotions, but other poems are full of patriotism and love of democracy. He was a lecturer on English poetry. About the poem, The Fountain is very inspiring poem. The poet describes the fountain in three different aspects. In the sunshine, it is bright and upward leaping and glittering. In the moonlight, it appears snowy white and sways rhythmically like flowers when the wind rushes. Under the starlight, it rises and falls like spray. All the time, it is cheerful. All the time, it seems to be aspiring higher and higher. The poet wishes to learn these qualities of freshness, change, fitness, constancy, and aspiring from the fountain. I will describe it in Hindi so that there would be no problem in understanding. जेम्स रसेल लोवेल संसार के एक प्रसिद्ध कवि थे। उनकी पहले की जो कविताएं थी वह प्रकृति और भावनाओं से भरी हुई थी, लेकिन बाद की उनकी कविताएं देशभक्तिता और प्रजातंत्र के प्रति प्रेम से भरी हुई है। वह इंग्लिश पोएट्री के लेक्चरर के रूप में रहे। फाउंटेन बहुत ही प्रेरणादायक कविता है और कवि ने इसे 3 विभिन्न रूपों में इसका वर्णन किया हुआ है। इन द सनशाइन मीन्स धूप में, जब सूर्य का प्रकाश होता है धूप में, इट इज ब्राइट एंड अपवर्ड लिपिंग, यह बहुत चमकीला दिखता है और अपवर्ड लिपिंग ऊपर की तरफ ही बढ़ता रहता है, उछल कूद करता रहता है, एंड ग्लिटरिंग और चमकता रहता है। इन द मूनलाइट इट अपीयर्स स्नोवी वाइट, जब चंद्रमा का प्रकाश होता है तो ये बर्फ की तरह सफेद दिखता है। एंड स्वेज रिदमिकली व्हेन द लाइक फ्लावर्स व्हेन द विंड रसेस, और ये कलात्मक ढंग से हिलता है। ये उस तरह से हिलता है जिस तरह से हवाओं के बहने से फूल हिलते हैं, ठीक उसी प्रकार से ये भी कलात्मक ढंग से हिलता रहता है। अंडर द स्टारलाइट, तारों के प्रकाश में, इट राइजेस एंड फॉल्स लाइक स्प्रे, ये फुहार करता हुआ उठता और गिरता रहता है।
ऑल द टाइम इट इज चीयरफुल, हमेशा ये प्रसन्नचित रहता है, कोई डिजेक्शन दिखाई नहीं देती है, हमेशा हैप्पी दिखता है। ऑल द टाइम इट सेम्स टू बी एस्पायरिंग हायर एंड हायर, हमेशा ऐसा लगता है कि इसके अंदर हमेशा ऊपर बढ़ने की चाहत रहती है। कभी इन गुणों को फव्वारे के द्वारा सीखना चाहता है, ताजगी का, परिवर्तनशीलता, निरंतरता, ये सब फव्वारे के द्वारा सीखना चाहता है। ये बहुत ही प्रेरणादायक कविता है, आपको समझ में आया होगा। और ये पोयम हमेशा आगे बढ़ने की चाहत देती है कि वी शुड नॉट डिजेक्ट इन एनी कंडीशन, ऑल कंडीशन वी शुड ट्राई टू गो फॉरवर्ड। ये पोयम फव्वारा, इसके बारे में मैंने आपको बताया, और इसके कुछ जो स्टैंजा हैं इसको मैं आपको बताता हूँ, जिससे आपको किसी तरह की प्रॉब्लम भी ना हो और घर बैठे आराम से आप पढ़ सकें। जैसे थोड़ा शांति बनाइए आप, ताकि आपको अच्छी तरह से चीज़ें समझ में आए, कोई प्रॉब्लम ना हो, और मैं पूरी प्रॉब्लम सॉल्व करने की, दूर करने की कोशिश करूँगा। और मैं स्टैंजा वाइज आपको पोयम बताता हूँ। Into the sunshine, full of the light, leaping and flashing, from morn till night. ये फर्स्ट स्टेंजा है पोयम का। Into the sunshine full of the light, leaping and flashing from morn till night. Sunshine, the sun of sun, धूप। Full of light means clear light. Leaping, उछलता रहता है। Flashing, shining, चमकता रहता है। Morn means morning, night means आप जानते ही हैं रात। Into the sunshine full of the light. Into the sunshine, धूप में, full of the light means सूर्य के पूर्ण प्रकाश में, फव्वारा लीपिंग एंड फ्लैशिंग, उछलता रहता है, चमकता रहता है, मॉर्निंग टिल नाइट, सुबह से रात तक सूर्य के पूर्ण प्रकाश में फव्वारा सुबह से रात तक उछलता रहता है और चमकता रहता है, हमेशा उछल कूद करता रहता है। वैसे एक बार और मैं इसको रिवाइज करता हूँ। इनटू द सनशाइन फुल ऑफ द लाइट, सूर्य के पूर्ण प्रकाश में फव्वारा सुबह से रात तक उछलता रहता है और चमकता रहता है। ये तो आपको समझ में आया होगा। अब मैं सेकंड स्टेंजा के बारे में बताता हूँ आपको। आप लोग शांति बनाए रखिए, डोंट मेक नॉइज, कीप साइलेंट। Into the moonlight, into the moonlight, whiter than snow,
waving so flower like when the winds blow. This is the second stanza of the poem. In the second poem, into the moonlight, whiter than snow, waving so flower like when the winds blow. बहुत बढ़िया स्टेंजा है. Into the moonlight, कभी कहता है कि चंद्रमा के प्रकाश में, whiter than snow, फव्वारा बर्फ की तरह सफेद दिखता है. Waving so flower like when the winds blow means when the winds blow, जब हवाएं बहती हैं तब ये फूलों की तरह हिलता हुआ प्रतीत होता है. मीन्स चंद्रमा के प्रकाश में फव्वारा वाइटर देन स्नो, बर्फ की तरह सफेद दिखता है. वेविंग सो फ्लावर लाइक व्हेन द विंड्स ब्लो. आप लास्ट लाइन से समझ लीजिए, जब हवाएं बहती हैं तो जिस तरह से हवाओं के बहने से फूल हिलते हैं, फव्वारा भी उसी तरह से हिलता है. समझ में आया आपको? ऐसे मैं आशा करता हूँ कि आपको ये पोएम की स्टेंजा अच्छी तरह समझ में आया होगा. मैं थर्ड स्टेंजा के बारे में आपको बताता हूँ. माय डियर स्टूडेंट्स, कीप साइलेंट. If you have any problem, you can question it. Into the starlight, into the starlight, rushing in spray, happy at midnight. Happy at midnight, happy by day. This is the third stanza of the poem. Into the starlight, star means तारा, तारों के प्रकाश में, रसिंग इन स्प्रे, ये फुहार करता हुआ गति करता है. हैप्पी एट मिडनाइट, ये मिडनाइट में अर्धरात्रि में भी प्रसन्नचित रहता है. हैप्पी बाई डे, और दिन में भी प्रसन्नचित रहता है. इन तारों के प्रकाश में फव्वारा गति करता रहता है, फुहार करता हुआ गति करता है. यह अर्धरात्रि में भी प्रसन्नचित रहता है, और हैप्पी बाई डे, दिन में भी प्रसन्नचित रहता है. ये स्टेंजा इस बात की तरफ इशारा करता है, इंस्पायर करता है कि हमें हमेशा प्रसन्नचित रहना चाहिए. और क्योंकि प्रसन्नता, जब हम प्रसन्न होंगे, एज necessity is the mother of invention, in the same way delight is the mother of development. We should always be happy in all conditions. ये भी थर्ड स्टेंजा आपको समझ में आया होगा. कोई प्रॉब्लम हो तो इसको मैं फिर से रिवाइज कर दूंगा, वैसे प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि क्लियर, कोई वर्ड मीनिंग भी विशेष टफ नहीं है, इसलिए मैं इसे इरेज करता हूँ. नेक्स्ट स्टेंजा बताता हूँ आपको. Ever in motion, blithesome and cheery,
blithesome and cheery, still climbing heavenward. Heavenward. Never a weary. ये आपका फोर्थ स्टेंजा है पोयम का। एवर इन मोशन, पोएट कहता है कि फव्वारा हमें, एवर मीन्स ऑलवेज, एवर मीन्स ऑलवेज, हमेशा। ब्लिथसम मीन्स, ये पोएटिक वर्ड है। ब्लिथसम मीन्स ये होता है, ब्लिथसम। गे, प्रसन्नचित रहना, प्रफुल्लित रहना। चेरी, प्रसन्नचित रहना, चेरी। स्टिल मीन्स ऑलवेज। Still climbing heavenward. Heavenward means upward. Heavenward means upward. Weary means tired. इवर मीन्स, मैंने आपको आपकी समस्या भी, आपकी ये समस्या भी मैंने दूर कर दी। इवर इन मोशन, फव्वारा हमेशा गति में रहता है। ब्लिथसम एंड चेरी, ब्लिथसम मीन्स प्रफुल्लित, चेरी मीन्स प्रसन्नचित। यह हमेशा प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहता है। स्टिल क्लाइंबिंग हेवनवर्ड, इसके अंदर हमेशा ऊपर बढ़ने की चाहत रहती है। नेवर या वेरी, ये कभी थकान इसे नहीं शो करता कि मैं थका हुआ हूँ। हमेशा ये अपने काम में लगा रहता है। एक बार मैं फिर रिवाइज करता हूँ। एवर इन मोशन, फव्वारा हमेशा गति में रहता है। ब्लिथसम एंड चेरी, प्रसन्नचित रहता है और प्रफुल्लित रहता है। और इसकी हमेशा ऊपर बढ़ने की चाहत रहती है। ये कभी थकान महसूस नहीं करता। नेक्स्ट स्टेंजा मैं बताता हूं आपको। ग्लैड ऑफ ऑल वेदर्स, still seeming best. Upward or downward. Motion thy rest. Glad of all weathers. Weather means मौसम. Glad means happy. हर मौसम में ये प्रसन्नचित रहता है। Still seeming best, इसकी सोच हमेशा अच्छी रहती है। हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग में रहता है, नेगेटिव में नहीं रहता। अपवर्ड और डाउनवर्ड, ऊपर की तरफ बढ़ना हो चाहे नीचे की तरफ आना हो। मोशन दाई रेस्ट, इसी बीच में वो जो समय मिलता है उसी में आराम करता है, बाकी रेस्ट भी नहीं लेता है। ये फव्वारा ग्लैड ऑफ ऑल वेदर्स, हर मौसम में
प्रसन्नचित रहता है, सोच भी हमेशा इसकी अच्छी रहती है। अपवर्ड और डाउनवर्ड, ऊपर की तरफ बढ़ना हो चाहे नीचे आना हो, उसी में वही उसकी आराम की स्थिति है। अब मैं नेक्स्ट स्टैंजा के बारे में आपको बताता हूँ। फुल ऑफ ए नेचर नथिंग कैन टेम। Nothing can tame. Changed every moment. Ever the same. Full of a nature, nothing can tame. फव्वारे को कोई भी अपना टेम मीन पालतू बनाना, डियर बनाना, फव्वारे को इनसे पूर्ण रूप से कोई अपना पालतू नहीं बना सकता है कि मेरे कहने पर ही कोई कार्य करे। ये क्योंकि फुल ऑफ ए नेचर, नेचर मीन्स नेचुरल पावर, ये फव्वारा जो है प्राकृतिक शक्तियों से भरा हुआ है, इसलिए कोई भी इसे पालतू नहीं बना सकता। चेंज्ड एवरी मोमेंट, ये प्रत्येक क्षण बदलता रहता है। इवर द सेम, और हर समय एक जैसा रहता है। फव्वारा प्राकृतिक शक्तियों से भरा हुआ है, इसलिए इसे कोई अपना पालतू कभी भी नहीं बना सकता। चेंज्ड एवरी मोमेंट, ये प्रत्येक क्षण बदलता रहता है और हमेशा एक जैसा रहता है। ये भी आपको समझ में आया होगा, क्योंकि क्लियरली आपको डिस्क्राइब मैं कर रहा हूँ। कोई प्रॉब्लम होगी तो फिर से आपको मैं बताऊंगा। नेक्स्ट स्टैंजा पे चलते हैं। सीजलेस स्प्रिंग। Ceaseless content. Ceaseless content. Darkness or sunshine. Thy element. Ceaseless aspiring, ceaseless content, darkness or sunshine, thy element. Ceaseless aspiring, ceaseless means continuous, निरंतर, निरंतर फव्वारे के अंदर ऊपर बढ़ने की चाहत रहती है। सीजलेस कंटेंट, और निरंतरता ही इसका रहस्य है, मिस्ट्री है। डार्कनेस और सनशाइन, चाहे अंधकार हो चाहे सूर्य का प्रकाश हो, दाई एलिमेंट, ये इसके मौलिक गुण हैं, तत्व हैं। किसी भी स्थिति में ये अपनी निरंतरता बनाए रहता है। ये स्टैंजा ये डायरेक्शन देता है, इंस्पायर करता है कि हमें कोई भी कार्य निरंतरता बना के करनी चाहिए, तभी हम जीवन में सफल होंगे। और ये स्टैंजा आपके लिए बड़ा ही इंस्पिरेटिव है। आप भाई विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट हैं, और इन चीज़ों को आप अपने लाइफ में फॉलो करिए, आगे बढ़िए। मैं नेक्स्ट स्टैंजा, लास्ट स्टैंजा लेके आपको बताता हूँ। Glorious fountain, let my heart be. Glorious fountain, let my heart be.
glorious fountain, let my heart be fresh, changeful, constant. Fresh, changeful, constant. Upward like thee. ये लास्ट स्टेंजा बहुत ही इंस्पिरेटिव है और इसमें ग्लोरियस फाउंटेन लेट माई हार्ट बी फ्रेश चेंजफुल कांस्टेंट अपवर्ड लाइक दी। ग्लोरियस ग्रैंड, शानदार। पोएट कहता है कि ग्लोरियस फाउंटेन लेट माई हार्ट बी, ईश्वर से प्रार्थना करता है कि शानदार फव्वारे की तरह ये ईश्वर, ये भगवान, लेट माई हार्ट बी, आप मेरे मन को, मेरे हृदय को भी बना दीजिए फ्रेश, मेरे अंदर हमेशा ताजगी हो, चेंजफुल, परिवर्तनशीलता भी हो, कांस्टेंट और निरंतरता का भी गुण हो कि मैं हमेशा आगे बढ़ने का के बारे में सोचता रहूं, अपवर्ड लाइक दी, और फव्वारे की तरह ऊपर बढ़ने की हमेशा मेरे मन में चाहत हो। और ये लास्ट स्टेंजा रहा है इस पोयम का। एक बार मैं इसको और भी रिवाइज करके आपको बताता हूँ। In the last stanza, the poet prays to God that God made my mind or heart like a fountain. We should always, I live always fresh, changeful, and there would be constancy in my mind, and we should all be progressive mind. ये पोयम आपको समझ में अच्छी तरह आई होगी और मुझे विश्वास भी है कि मैंने इसे आपको अच्छी तरह से डिस्क्राइब आपके लिए किया, और कोई प्रॉब्लम होगी तो फिर देखा जाएगा इसके बारे में। और मैं अब ये स्पीच लास्ट करता हूँ। आई होप दैट यू विल बी हैप्पी. माई बेस्ट विशेज आर along with you. Thank you.